तो आज हमारे आलू वाले खेत में खुदाई करते टाइम कुछ ऐसा हुआ। तो आज मम्मी ने मुझे एक काम दिया था जिनके आज्ञाओं का पालन करना भी तो जरूरी है, जिसका ध्यान देते हुए मैं मम्मी जी के साथ खेत में आ गया क्योंकि खेत से आलू निकालना था। मैं तो इस काम में एक्सपर्ट नहीं, लेकिन मेरी मम्मी, जिन्हें आप लोग देख ही सकते हो, जो कि सर्व गुण संपन्न है, मम्मी ने तो इतना सारा आलू निकाल लिया और घर पे भी लेकर चली गई। लेकिन मुझे तो सारे खेत का आलू निकालना है, जो कि मेरे बाएं हाथ का खेल है, खेल नहीं कला है, जो कि मुझे थोड़ी बहुत तो आती ही है। थोड़ा बहुत करते करते मैंने कितने आलू काट दिए, लेकिन इतने निकाल भी तो दिए। चलो कुछ तो अच्छा किया। मैंने अपने खेतों का काम खत्म करके घर के लिए रवाना हो गया। लेकिन एक बात सुनो, क्या आप लोग भी आलू की खेती करते हो? कमेंट में बताना। बाय बाय और सब्सक्राइब भी कर लेना।